हेलो फ्रेंड, वेलकम टू स्टडी अड्डा। स्टडी अड्डा में आपका स्वागत है। मैं अतुल सिंह। आइए दोस्तों, बात करते हैं आज केमिस्ट्री पार्ट 12 की। आज का पहला क्वेश्चन, कार के निष्कासित धुएं में कौन सी जहरीली गैस होती है। दोस्तों, कार के निष्कासित धुएं में जनरली कोबाल्ट, लेड व सल्फर डाइऑक्साइड होती है, और इनमें जो कोबाल्ट होता है वो सबसे अधिक जहरीली होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यानी कि कोबाल्ट। नेक्स्ट, नैप्थलीन का मुख्य सोर्स क्या है। दोस्तों, नैप्थलीन का मुख्य जो स्रोत है वो है हमारा कोल तार। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, कोल तार। नेक्स्ट, उत्प्रेरक ऐसा पदार्थ है जो रासायनिक प्रतिक्रिया की दर को क्या कर देगा। तो दोस्तों, उत्प्रेरक हमेशा जो है कि रासायनिक प्रतिक्रिया का दर को बढ़ाता है। जी हाँ दोस्तों, रासायनिक अभिक्रिया का दर को बढ़ाने का काम करता है उत्प्रेरक। और जब भी किसी रासायनिक अभिक्रिया की गति किसी पदार्थ की उपस्थिति में बढ़ जाती है तो यही उत्प्रेरण कहलाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बढ़ जाता है। नेक्स्ट, आंसू गैस का घटक क्या है। दोस्तों, आंसू गैस का जो घटक है वो है क्लोरोपिक्रीन। जी हाँ दोस्तों, क्लोरोपिक्रीन ये आंसू गैस है। दोस्तों, आंसू गैस एक हथियार के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। दोस्तों, क्लोरोपिक्रीन एक जहरीला रसायन है जिसका रासायनिक सूत्र की अगर हम बात करें तो वो हो जाएगा CCl3NO2। CCl3NO2। तो आंसू गैस का घटक तो वो हो जाएगा क्लोरोपिक्रीन। नेक्स्ट, कैंसर के उपचार के लिए उत्कृष्ट गैस कौन सी है। दोस्तों, कैंसर के उपचार में यूज करते हैं रेडॉन का। जी हाँ दोस्तों, रेडॉन जो कि एक रेडियो सक्रिय तत्व है, इसका उपयोग हम रेडियोथेरेपी के रूप में कैंसर रोग के इलाज में करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? रेडॉन। नेक्स्ट, कहा जाता है कि ताजमहल मार्बल कैंसर से ग्रस्त हो रहा है। यह मार्बल कैंसर है क्या? दोस्तों, अम्लीय वर्षा जो मार्बल का क्षरण करती है उसी को जनरली मार्बल कैंसर कहते हैं। तो दोस्तों, ताजमहल मार्बल कैंसर का कारण अम्लीय वर्षा है, और इसमें जो है कि हमारे संगमरमर का जो रंग है वो पीला पड़ता जा रहा है। तो राइट आंसर क्या होगा? ताजमहल मार्बल कैंसर क्या है? तो वो हो जाएगा अम्लीय वर्षा। नेक्स्ट, औषधियों में स्वापक यानी कि एनेस्थीसिया के रूप में यौगिकों के किस युगल का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इसमें यूज करते हैं नाइट्रस ऑक्साइड और क्लोरोफॉर्म का। जहाँ दोस्तों, नाइट्रस ऑक्साइड और क्लोरोफॉर्म का यूज एनेस्थीसिया के रूप में किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट, गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है। दोस्तों, गोबर गैस का प्रमुख घटक है मीथेन। जी हाँ दोस्तों, गोबर गैस एक जैव द्रव्यमान है जैसे बायोमास। अगर एग्जाम्पल की बात करें, गोबर मलमूत्र आदि के सड़ने से जो उत्पन्न होती है वही गोबर गैस बनती है। और इसके निर्माण के लिए हम एक बड़े गड्ढे में टैंक टाइप का बना देते हैं, और उसमें सारे पदार्थ ये जो बताएं हमने, गोबर मलमूत्र वगैरह, इनको भरकर बंद वातावरण में इन्हें हम सड़ने देते हैं, और जिससे कुछ दिनों में ही गोबर गैस बन के तैयार हो जाता है। और जिसका मुख्य जो अवयव होता है वो क्या होता है? मेथेन होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, मेथेन। नेक्स्ट, जिंक फास्फाइड का आमतौर पर प्रयोग किया जाता है किस रूप में। दोस्तों, जिंक फास्फाइड का आमतौर पर हम कृतंकनाशी के रूप में प्रयोग करते हैं। जी हाँ दोस्तों, कृतंकनाशी यानी रोडेंटिक साइड के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है, यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट का क्या अभिप्राय है। तो दोस्तों, वो हो जाएगा ग्रीन हाउस इफेक्ट कार्बन डाइऑक्साइड गैसों के कारण सौर ऊर्जा का संग्रह है। जी हाँ दोस्तों, ग्रीन हाउस प्रभाव पृथ्वी के तापमान में जो आजकल बढ़ोतरी हो रही है, जिसकी वजह से जल में कणों, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड और मीथेन जैसी गैसों के स्तर बढ़ने के कारण जो है कि सूर्य की गर्मी को अवशोषित करती है और जो है कि वातावरण को गर्म करती है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है? तो वो कार्बन डाइऑक्साइड गैसों के कारण सौर ऊर्जा का जो संग्रह है, यही ग्रीन हाउस इफेक्ट है। नेक्स्ट, ओजोन परत का अवक्षय मुख्यतः किस कारण से होता है।
दोस्तों ओजोन परत का जो अवक्षय है या फिर क्षय है आप कह सकते हैं, वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण होता है। जी हाँ दोस्तों, इसका जो क्षय है वो हैलोजन जनित गैसों के कारण होता है, हैलोजनेटेड गैसेस जो होती हैं। और इसमें कौन कौन सी आती हैं, तो इसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलेंस, नाइट्रोजन ऑक्साइड मुख्य रूप से होती हैं। तो ओजोन का सर्वाधिक विनाश तो वो हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से होता है। नेक्स्ट, वायुमंडल में कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेती है? दोस्तों पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेने वाली जो वायुमंडल में गैस है वो है ओजोन। जी हाँ दोस्तों, वायुमंडल में ओजोन गैस द्वारा पराबैंगनी को किरणों का अवशोषण कर लिया जाता है, जिससे सीधे पृथ्वी पर नहीं पहुंच पाती। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण फैलाता है? दोस्तों वो ईंधन है हमारा हाइड्रोजन। जी हाँ दोस्तों, हाइड्रोजन ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण फैलाने वाला ईंधन है। अगर हम इसके उपयोग की बात करें तो विद्युत रासायनिक सेल या फिर आंतरिक दहन इंजन के रूप में हम इसका प्रयोग करते हैं। इसका उपयोग विद्युत या बैटरी द्वारा चलित जो वाहन होते हैं और विद्युत उपकरणों में भी किया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, हाइड्रोजन। नेक्स्ट, पाश्चरीकरण एक प्रक्रिया है जिसमें दूध को गर्म किया जाता है। कहाँ से कहाँ तक, यानी किस डिग्री सेल्सियस पे? तो दोस्तों 63 डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट तक हम गर्म करते हैं जब दूध को, तो उसका पाश्चराइजेशन हो जाता है। और उसके बाद इसको शीघ्रता से ठंडा करते हैं, जिससे जो लैक्टिक एसिड के जीवाणुओं की संख्या होती है वो कम हो जाती है और रोगजनक विषाणुओं की मृत्यु हो जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पाश्चरीकरण में 63 डिग्री सेल्सियस से हम 30 मिनट तक जो है कि दूध को गर्म करते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी गैस सबसे अधिक विषाक्त है, विषाक्त यानी कि जहरीली है? तो दोस्तों ये गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड। जी हाँ दोस्तों, कार्बन मोनोऑक्साइड उपयुक्त में सबसे विषाक्त गैस है। यह ऑटोमोबाइल, सिगरेट के धुएं इत्यादि से निकलती है। और दोस्तों यह जो ब्लड है, यह ब्लड की ऑक्सीजन परिवहन क्षमता को भी कम कर देती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। नेक्स्ट, सिगरेट के धुएं का मुख्य प्रदूषक क्या है? दोस्तों सिगरेट के धुएं का जो मुख्य प्रदूषक है वो है कार्बन मोनोऑक्साइड और निकोटीन। यानी कि सिगरेट के धुएं में मुख्य रूप से कार्बन मोनोऑक्साइड और निकोटीन जो है कि प्रदूषक पाया जाता है। और दोस्तों मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो है कि ब्लड की ऑक्सीजन परिवहन क्षमता को कम कर देता है, जबकि निकोटीन जो होता है यह कार्सिनोजेनिक होता है। और कार्बन मोनोऑक्साइड जो है कि प्रमुख वायु प्रदूषक है। तो कितना हानिकारक हो सकता है ये आपके लिए, इस समाज के लिए, आप समझ सकते हैं। तो सिगरेट के धुएं का मुख्य प्रदूषक तो हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड और निकोटीन। नेक्स्ट, उत्पादक गैस किसकी मौजूदगी के कारण अत्यधिक जहरीली होती है? तो दोस्तों उत्पादक गैस कार्बन मोनोऑक्साइड की उपस्थिति के कारण अत्यधिक जहरीली होती है। जी हाँ दोस्तों, यह नाइट्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड का मिश्रण है जो प्रोड्यूसर गैस है। और किसके कारण जहरीली होती है, तो हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण। नेक्स्ट, रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती, क्यों? क्योंकि रात में कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है। जी हाँ दोस्तों, रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती। लोग कहते हैं कि पेड़ों के नीचे रात को नहीं सोना चाहिए, क्योंकि रात के टाइम जो पेड़ होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड का जो है कि मोचन करते हैं, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं। तो हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? यानी कि वायु प्रदूषण को मॉनिटर करने का काम कौन सा जीव करता है, तो वो हो जाएगा लाइकेन। जी हाँ दोस्तों, लाइकेन अगर हम बात करें तो वास्तव में यह दो पूर्ण भिन्न वनस्पतियों से बना एक द्वैध पादप होता है। और इन वनस्पतियों में से एक शैवाल होता है और दूसरा होता है कवक। तो वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है, तो वो हो जाएगा हमारा लाइकेन। नेक्स्ट, खाद्य परिरक्षक के रूप में सबसे अधिक प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है?
दोस्तों खाद्य परिरक्षक के रूप में सबसे अधिक प्रयोग करते हैं बेंजोइक एसिड के सोडियम लवण का। जी हाँ दोस्तों, अचार, मुरब्बा, टमाटर की चटनी, फलों का रस और अन्य पदार्थों को परिरक्षण करने के लिए हम परिरक्षक के रूप में सोडियम बेंजोइक एसिड के सोडियम लवण का प्रयोग करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आने वाले नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।